हेलो दोस्तों, वेलकम। नमस्कार दोस्तों, हमारे पास एक CRT टीवी आया है संसूई का। तो चलो दोस्तों, हम इसमें आपको प्रॉब्लम का आपको दिखाते हैं कि इसमें हमारे क्या क्या प्रॉब्लम हैं। तो सबसे पहले हम इसके मेन लीड देखो दोस्तों, बैक कवर को हम निकाल लिए हैं। अब ये रहा हमारा AC का मेन लीड। तो चलो हम आपको इसमें AC लाइन देखकर आपको दिखाते हैं। तो देखो, हम इसमें AC लाइन दे दिए हैं। तो चलो आपको स्क्रीन की ओर दिखाते हैं। तो देखो, हमारे टीवी में पिक्चर आ गया है, लेकिन इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो चलो हम DTH के वॉल्यूम को देखो हम फुल कर दिए हैं, तो भी हमारे इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, हमारे टीवी में लो साउंड का प्रॉब्लम है। तो देखो, हमारे इसमें भी कोई वोल्टेज साउंड नहीं आ रहा है। तो चलो दोस्तों, आपको पीछे से हम इसके स्पीकर के वायर को दिखाते हैं। तो देखो, हमारा दोनों स्पीकर का वायर लगा हुआ है, फिर भी हमारा टीवी में कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर घंटी बजाकर नोटिफिकेशन को ऑल कर दीजिए। तो चलो हम सबसे पहले इस किट को बाहर निकाल लेते हैं। तो देखो, हम इसे अच्छी तरह से हम इसे बाहर निकाल लेते हैं। तो देखो, हमारा स्पीकर का वायर लगा हुआ है, फिर भी हमारा टीवी में कोई साउंड नहीं आ रहा है। तो चलो हम इसके प्लेट को उल्टा कर लेते हैं। उसके बाद हम आपको इसमें वोल्टेज चेक करके दिखाते हैं। तो ये रहा हमारा दोस्तों मल्टीमीटर, और मल्टीमीटर को हम DC वोल्ट में सेट करेंगे। और ये हमारा ग्राउंड का वायर को हम ग्राउंड में लगा देंगे। तो चलो हम इसमें AC लाइन देकर आपको दिखाते हैं। तो देखो, हमारा 200 वोल्ट DC में सेट कर लेते हैं। तो देखो, हमारा 110 वोल्ट की जगह 135-36 वोल्टेज आ रहा है, जो हमारा की सही है। और हमारा तीसरा हमारा ये भी वोल्टेज सही है। हमारा साउंड IC ये भी हमारा वोल्टेज सही है। तो चलो हम इसके साउंड IC वोल्टेज जा रहा है कि नहीं जा रहा देखते हैं। तो देखो, हमारे यहाँ पर भी वोल्टेज आ रहा है। उसके बाद दोस्तों, हम इसके IC में चेक करते हैं। तो देखो, हमारा IC में भी वोल्टेज आ रहा है। तो दोस्तों, टच करने पर हमारे स्पीकर से कोई साउंड नहीं आ रहा है, हल्का हल्का साउंड आ रहा है। तो चलो हम इसमें आपको तो ये हमारा AV कोड, तो हम इसमें AV कोड लगाएंगे। तो देखो, हमारे इसमें भी कोई साउंड नहीं आ रहा है, हल्का हल्का आवाज आ रहा है। तो दोस्तों, ऐसे में हमारा यहाँ पर एक छोटा सा ट्रांजिस्टर लगा रहता है, जो हमारा की ख़राब हो जाता है, जिसके कारण हमारे साउंड कम आता है। तो चलो हम आपको दिखाते हैं। तो ये रहा दोस्तों हमारा ट्रांजिस्टर 80-15 या 80-85 लगा रहता है। तो हम उसको बाहर निकालेंगे।
तो चलो हम इसे सोल्डिंग आयरन की सहायता से इसके ट्रांजिस्टर को सबसे पहले बाहर निकालते हैं। तो ये देखो हमारा इसका लेग अच्छी तरह से बाहर निकल गया है। चलो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं। तो ये रहा हमारा ट्रांजिस्टर। इसी की वजह से दोस्तों हमारे साउंड में भी प्रॉब्लम आते हैं। तो चलो हम इसे बाहर कर देते हैं। तो चलो हम दोस्तों टीवी को ऑन कर लिए हैं। तो देखो हमारे टीवी में साउंड अच्छे से आ गया है। तो देखो दोस्तों हमारा टीवी में अच्छे से साउंड आ गया है। तो चलो हम इसको ऑडियो को उसी में लगा लेते हैं। तो देखो हमारे इसमें साउंड कम आ रहा है। तो हम एक वायर ले लेते हैं और जहाँ से ऑडियो आ रहा है वहाँ से एक वायर लगाते हैं और एक वायर को ऑडियो जैक में लगाते हैं। तो देखो हमारा अच्छे से साउंड आ गया है। तो चलो दोस्तों हम इसके जगह अब एक पतला सा वायर लगाएंगे, क्योंकि हमारा यहाँ बीच का आईसी से हमारा ऑडियो नहीं आ रहा है। तो चलो हम यहाँ से एक वायर को जम्पर कर देते हैं। तो कैपेसिटर के माइनस पे हम प्लस में लगाएंगे। तो ये देखो हमारे कैपेसिटर के प्लस में लगा लिए हैं और एक वायर को हम ऑडियो सॉकेट में लगा देंगे पिन में इसके। तो ये देखो हमारा अच्छी तरह से लग गया है। तो देखो दोस्तों हमारा साउंड भी आ गया है। तो चलो हम टीवी को पैक करके दिखाते हैं। ठीक है, एनर्जी ड्रिंक देना। ले लो एनर्जी। चलो किसने किया?